अस्सलामुअलैकुम नाज़रीन, आज हम बना सीखेंगे चिकन मंचूरियन विद एग फ्राइड राइस। इसकी रेसिपी जानेंगे। जल्दी से मेरे चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें और बेल आइकन पर क्लिक करें ताकि आपको मेरी वीडियोस और मिलें। चलिए चलते हैं अपनी इंग्रेडिएंट्स की जानिब पे। तो चिकन बनाएंगे। इसमें छोटी छोटी बोटियाँ ले ली हैं। 1.5 kg बोनलेस चिकन ले ली है हमने। बिल्कुल क्लीन है, बोनलेस है। ये हमारी चिकन हमने निकाली है। इसमें आप 3 टेबल स्पून आप ब्लैक पेपर डाल दीजिए, पिसी हुई काली मिर्च, और 2 टेबल स्पून सोया सॉस डाल दीजिए। और 2 टेबल स्पून इसमें विनेगर डाल दीजिए। और मज़े का फ्लेवर आएगा इन सब इंग्रेडिएंट्स का एक साथ। 1.5 टेबल जिंजर एंड गार्लिक पेस्ट डाल दीजिए। और फिर हस्ब जाएगा नमक मिला लीजिए इसके अंदर। जब ये आपकी सारी इंग्रेडिएंट्स चल जाएंगी तो अब आप इसमें मिला लीजिए 5 टेबल स्पून प्लेन फ्लावर, मैदा मिला लीजिए। मैदा मिलाने के बाद अब इसमें आप 1 चम्मच कॉर्न स्टार्च डाल दीजिए। अब इसमें 1 अंडा मिला लीजिए। ईज़िली आपकी ये चिकन मंचूरियन की जो चिकन है वो रेडी हो जाएगी। अच्छे से मिक्स कर लीजिए। मिक्स करने के बाद इसको मैरिनेट कर लीजिए 30 मिनट्स के लिए। फिर हम इसको डीप फ्राई करेंगे ऑयल के अंदर। अलग अलग डालेंगे ताकि ये जुड़े नहीं, जॉइंट हो जाएंगी तो ये अच्छी नहीं होंगी। अलग अलग रखनी है हमें। और डीप फ्राई करना है कि ये गोल्डन ब्राउन हो जाए। चिकन मंचूरियन एक ऐसी चीज़ है जो बच्चे को, बड़ों को, सबको पसंद आती है और ईज़िली बन जाती है और रेस्टोरेंट वगैरह में बहुत ज़्यादा खाई जाती है। घर में हम इसको बहुत ईज़िली तैयार कर सकते हैं और मज़े की भी लगती है। ठीक है, अब ये हमारी चिकन जो है फ्राई हो रही है। जब आप ऐसी चीज़ें घर में बनाएंगे तो बाहर जाने की ज़रूरत नहीं है। बाहर के रेस्टोरेंट्स में जाने की ज़रूरत ही नहीं। ये मज़े के खाने जब घर पे ही तैयार मिले आपको। मज़े की चिकन मंचूरियन की चिकन जो है वो क्रिस्पी हो चुकी है और ये गोल्डन ब्राउन हो चुकी है, हमारी रेडी हो चुकी है। अब इसको हम निकाल लेंगे। निकाल के एक साइड पे रख दीजिए। सही से ऑयल निकाल लीजिए। अब सेकंड जो है राइस बनाएंगे, एक फ्राइड राइस। इसके लिए 5 टेबल स्पून आप ऑयल निकाल लीजिए। फिर इसमें 1 एग, 2 एग्स डाल दीजिए। आप चाहें तो इनमें इंग्रेडिएंट्स मिलाने के बाद भी मिला सकती हैं। एग मिलाने के बाद इसको अच्छी तरह से आप कुक कर लीजिए। फिर इसमें आप 2 टेबल स्पून ब्लैक पेपर मिला लीजिए और हस्ब जायका नमक मिला लीजिए। इंग्रेडिएंट्स को अच्छी तरह मिक्स कर लीजिए। बहुत ईजी बन जाते हैं। एक फ्राइड राइस बिल्कुल मुश्किल नहीं है। हमने इनको चावलों को बॉईल कर लिया था और उसको अब हमने उस एक फ्राइड में मिला लिया। अच्छा था मिक्स कर लीजिए ताकि एग एंड ब्लैक पेपर सारा चावल में मिक्स हो जाए। आप इसमें वेजिटेबल्स भी मिला सकते हैं। जब ये हो जाए तो दम पे लगा दीजिए इसको आप। थर्ड इंग्रेडिएंट्स हो गए अब चिकन मंचूरियन का जो पेस्ट बनाना है वो कैसे बनाना है। इसमें 7 टेबल स्पून ऑयल डाल दीजिए और गर्म हो जाए तो इसमें आप अपनी 2 चॉप्ड अनियन मिला लीजिए। हल्का सा स्टर फ्राई कर लीजिए इसको। इसको ना ही ब्राउन करना है और हल्का सा इसको सॉफ्ट कर लेना है आपने। जब इस तरह से हो जाए तो ये आपकी प्याज रेडी है। इसमें अब दूसरी इंग्रेडिएंट्स आप मिलाना शुरू कर सकते हैं। एक हमने इसमें शिमला मिर्च मिला ली है। इसको भी मैंने चॉप कर लिया था। एंड इसमें आप 1.5 ब्लैक पेपर मिला लीजिए, टेबल स्पून। टेबल स्पून का ख्याल रखें या टी स्पून का ख्याल रखें, मैं टेबल स्पून कहती हूँ। ठीक है, और अब इसमें नमक मिला लीजिए हस्ब जायका। अब 1.5 टेबल स्पून इसमें आप रेड चिली पाउडर मिला लीजिए, लाल मिर्च मिर्चें।
और इसको हल्का हल्का सा मिक्स कर लीजिए। अब इसमें 2 टेबलस्पून सोया सॉस मिला लीजिए। इन सब चीज़ों का बहुत मज़े का फ्लेवर हो जाएगा ये हमारे। अब इसमें आप फाइनली 1.5 कप केचप मिला लीजिए। ये देखें, केचप में एक अच्छा सा फ्लेवर होता है। केचप जो है वो टमाटर से आराम से रेडी हो जाता है। ये आपको जब हल्का सा भून जाए इस तरह से तो भून लीजिए। ऑयल ऊपर आ चुका है हल्का हल्का सा, तो अब इसमें आप मिला लीजिए 2 कप पानी। ये हल्का सा पतला हो जाएगा, इसको हल्का सा मिक्स कीजिए, उबाल दीजिए इसको थोड़ा सा। जब बॉईल हो जाएगी ऐसे तो इसमें आप जो है वो कॉर्न स्टार्च मिलाएंगी 2 टेबलस्पून, जो कि मैंने गोल के रखा हुआ था। हाफ कप पानी में 2 टेबलस्पून कॉर्न स्टार्च मिला के गोल कर में डालें और मिक्स करते हुए डालने के बाद अब देखें इसके थिक टेक्सचर हो चुका है इसका काफ़ी। ठीक है, अब इसका बॉईल आ चुका है, ऊपर बबल्स दिख रही होंगी, तो अब हम इसमें अपनी चिकन मिला लेंगे। चिकन मिलाने के बाद हल्का सा मिक्स कर लीजिए। अब इसमें 2 टेबलस्पून शुगर मिला लीजिए। सही है, मज़ेदार सी चिकन मंचूरियन जो है वो रेडी हो चुकी है आपकी। इसको आप थोड़ा सा 10 मिनट्स के लिए पकाएं मीडियम हीट में। और राइस भी रेडी हो चुके हैं। ये मज़ेदार चिकन मंचूरियन विद एग फ्राइड राइस रेडी हो चुके हैं। उम्मीद है आपको आज की वीडियो पसंद आई होगी। अगर पसंद आई है तो लाइक करें, कमेंट करके बताएं, ट्राई करें और शेयर करें और सब्सक्राइब करना ना भूलें। दुआओं में याद रखें। थैंक यू फॉर वॉचिंग।